हेलो गाइस, मैं आज जा रहा हूँ बजरंग साउंड को साउंड चेक करने। करीबन अभी 3 बज रहा है और चंदू फ़ोन किया था कि भाई साउंड चेक करना है, सुनने आ रहे हैं। तो मैं अपना लैपटॉप रखा और ऋतिक के साथ निकल पड़े हैं हम लोग चंदू के घर। तो पहुँच के दिखाता हूँ आपको चंदू घर को। ठीक है, बने रहिएगा ब्लॉग में। जल्दी नाचो, एक नंबर गजब। हाँ, एक नंबर डांस हो रहा है यहाँ पर। मेरे काफी खींच रहे हैं। ये अमरपुर चौक है। देख सकते हैं बजरंग साउंड अमरपुर लिखाया हुआ है। अंदर में होगा चंदू। तो चलते हैं फिर अंदर। तो देख सकते हैं ये अमरपुर में पूरा लग गया है रोपा। इधर भी लेना थोड़ा सा ओनर साहब नया ओनर। बिहार बाबू के साउंड चेक होगा। देख सुधर जा। तो मैं वायरिंग कर रहा हूँ, इधर दिखा मेरे को। मैं जानता हूँ कि नहीं वायरिंग। अभी देखो मैं क्या करता हूँ। अभी देखो, अभी ठीक करके देता हूँ। सही बोलना ना। अभी ठीक करके देता हूँ गाइस। 4 घंटा हो गया बस यही बोल रहा है। अभी तो ठीक करके दे रहा हूँ। अभी ठीक करके दे रहा हूँ, ज़्यादा टेंशन ना लें। बनौती है क्या? अभी साउंड चेक होने वाला है। ओनर साहब उधर क्या कर रहे हैं देखो तो, दे ओनर को। नेक्स्ट ऑडियो में ये बहुत खतरनाक चीज है। इसमें तेरा घर जाएगा। इसमें तेरा घर चला जाएगा। लाखों की लाख मजा आता है, लेकिन दादा को सुनेगा। मत मारा रोहर, बेकार गए रोशन मत मार फालतू। अबे नहीं लागे बेटे। तो नहीं निकला। ओ लड़का का गला ना पका ले तो सनी देओल नाम में लड़का के छोटे क्या करते मरोड़ो करते कर्नल का लड़का नहीं। तेरे थोड़ा चाहिए नहीं लगी इसकी साला। भारत देश के इतने अच्छे हो गए हैं। ये चलाया बजान जमीन से नहीं दिखा दिखा बना दूं।
के जा रहे हैं घर अपने। और ऋतिक से पूछते हैं कैसा बजा भाई। बहुत बढ़िया बजा भाई। हम लोग ये सब बहुत टाइट बजा है, ताबड़तोड़। ताबड़तोड़। और हम लोग जा रहे हैं अभी अपने घर। अभी छोटा भी गया था हम लोग के साथ। हम लोग अब घर जा रहे हैं अपने। घर जाने का दिखाता हूँ रास्ता का। ये मैं अपने फार्म हाउस मेरा पीछे है। और हम लोग अभी रहने वाले हैं ग्राम सलवा, मुसलमान मोहल्ला ग्राम सलबाग। तो ठीक है गाइस, सामने का व्यू दिखाता हूँ आपको। अकरम भैया के स्टूडेंट लोग जो कि वॉलीबॉल सीख रहे हैं। और ये है अकरम का घर, देख सकते हैं अकरम का घर इधर है। घर आगे है, इधर है जंगल जहाँ लोग घूमने जाते हैं। और ये अपना तालाब है इधर। धान मंडी का गोदाम बन रहा है यहाँ पास। गाड़ी अंदर। तो धान मंडी इधर है, देख सकते हैं। और यहाँ चोरी करने के लिए सोच रहा भी मत, क्योंकि यहाँ पूरा सीसीटीवी कैमरा लगा है, देख सकते हैं यहाँ पर। और लाइट भी लगा है। ये धान मंडी है। यहाँ पर हम लोग सुबह टाइम काम कर रहे थे, मतलब कि फाइल खोज रहे थे धान मंडी में अंकल के साथ। पूरा यहाँ कैमरा लगा है, देख सकते हैं। चोरी करने आना मत। तो यहाँ मेरा पौधा लगा है, देख सकते हैं। महोगनी बहुत बड़ा बड़ा हो गया है पेड़। और ये मेरा घर देख सकते हैं, इधर दिख रहा है, घर दिख रहा है। और ये हम लोग के यहाँ का छोटा बंदर साइकिल में घूम रहा है। बंदर, ये देखे बंदर को।